हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल ज्ञान में। आज हम असेंबल करने वाले हैं गेमिंग डेस्कटॉप विद इन 60,000। सो फ्रेंड्स, इसमें हम यूज़ करने वाले हैं MSI का 1660 सुपर ग्राफिक कार्ड, MSI का B450 मदरबोर्ड, XPG का 16GB DDR4 8GB रैम, AMD का Ryzen 5 प्रोसेसर, Antec का 550 वाट SMPS और WD का 240GB SSD, सीगेट का 1TB का हार्ड डिस्क, और ये हमारा एंटेक का RGB कैबिनेट जिसे हम बटन के थ्रू मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपने मदरबोर्ड की तरफ। आप देख रहे हैं मैंने अपने मदरबोर्ड को रेडी कर लिया है। इसमें मैंने रैम, प्रोसेसर, SSD को इंस्टॉल कर लिया है। फटाफट मैं असेंबलिंग को कंप्लीट कर लेता हूं। सो फ्रेंड्स, फाइनली हमारा डेस्कटॉप हो गया है कंप्लीट, जिसका कॉस्ट पड़ा है अराउंड 60,000। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।